My sincere greetings to everyone. Today, in this video, we are going to discuss a very beautiful poem written by Pablo Neruda. The title of this poem is Tonight I Can Write. ये पोएम MA इंग्लिश सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स पढ़ेंगे. पाब्लो नेरूडा की जो ब्रीफ बायोग्राफी है उसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पर डला हुआ है, आप वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं. लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है. Now let us discuss the introduction of this poem, Tonight I Can Write. It is one of Pablo Neruda's most famous poems, featured in his 1924 collection 20 Love Poems and a Song of Despair. ये जो पोएम है ये एक किताब थी इनकी लिखी हुई 20 Love Poems and a Song of Despair. इसमें फीचर हुई थी 20 Love Poems and a Song of Despair, written when Neruda was only 19 years old. The poem is a melancholic reflection on lost love, memory and the pain of separation. ये बहुत सुंदर पोएम है. थीम्स क्या क्या हैं? लॉस्ट लव, मेमोरी और जो सेपरेशन का पेन है उसके ऊपर है. और ये जो पोएम है इट वॉज ट्रांसलेटेड बाय W.S. मर्विन इन द ईयर 1969. This poem explores the conflicting emotions of love, loss, the passing of time. It is written in a free verse style. कुछ भी ऐसा नहीं है कि कोई पैटर्न फॉलो करती है, मेट्रिकल पैटर्न. बहुत फ्री वर्स है विद शॉर्ट ब्रोकन लाइन्स दैट कन्वे अ सेंस ऑफ फ्रेगमेंटेशन एंड सोरो. बहुत सिंपल सी पोएम है, कोई बहुत हाई फाई वोकैबलरी नहीं है. द स्पीकर बिगिंस बाय स्टेटिंग दैट ही कैन राइट द सैडेस्ट लाइन्स टू नाइट, then goes on to describe a night filled with beautiful imagery that contrasts with his emotional pain. बहुत सुंदर पोएम है, तो पढ़ेंगे जब पता लगेगा. लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करूँगी जब मैं आपको. The speaker's memories of his lost love are both painful and bittersweet, and he struggles to come to terms with the fact that she is gone. लाइफ में उनके जो बिलवड थी वो जा चुकी है. उनका जो लॉस्ट लव है वो उसको याद करता है जो स्पीकर है, और उसको याद करके वो पेनफुल महसूस करते हैं और ये बाद में मान जाते हैं कि नाउ द बिलवड शी हैज़ गॉन फ्रॉम हिज लाइफ. द कंट्रास्ट बिटवीन द ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड अराउंड हिम and the pain in his heart creates a sense of irony that adds to the poem's emotional impact. बाहर की दुनिया यूं ही चल रही है, सारी खूबसूरती कायम है, लेकिन जो पोइट है, जो स्पीकर है, जो दिल का उनका दर्द है वो एक आयरॉनिकल सिचुएशन बनाती है कि दिल में तो बहुत तूफ़ान उठा हुआ है, बाहर नेचर बहुत सुंदर है, तो वो पोएम को और ज़्यादा एक खूबसूरत पहलू में कन्वर्ट करती है. बहुत सुंदर इमोशनल इम्पैक्ट आता है पोएम का. Now let us discuss this poem line by line. The first stanza. Tonight I can write the saddest lines. Write, for example, the night is starry and the stars are blue and shiver in the distance. The night wind revolves in the sky and sings. Tonight I can write the saddest lines. I loved her and sometimes she loved me too. Through nights like this one, I held her in my arms. I kissed her again and again under the endless sky. In these opening lines of Tonight I Can Write, Pablo Neruda establishes a melancholic and reflective tone as the speaker mourns the lost love. देखो सबसे पहली लाइन ही यही है, Tonight I can write the saddest lines. The speaker says कि आज की रात वो सबसे उदासी वाली लाइन्स लिख सकता है. वो अपने प्यार को याद करता है कि कैसे वो साथ थी कभी, कैसे वो अलग हो गए, तो वो बहुत अपनी पुरानी मेमोरीज़ को रिकॉल कर रहा है. उसको लगता है कि अब उसमें इतनी हिम्मत आ गई है कि वो आज की रात अपना सारा कुछ दर्द था वो बयां कर सकता है. एक बहुत सुंदर सी गज़ल भी है, आज की रात मेरा दर्द मोहब्बत सुन ले, कपकपाते हुए होंठों की शिकायत सुन ले. तो कुछ इससे ही सेम सा थीम है कि आज की रात वो भी एक बहुत सैडेस्ट लाइंस को लिख सकता है ताकि वो अपने पुराने लव को, उसकी मेमोरीज़ को रिकॉल कर सके और लिख सके. राइट, फॉर एग्जांपल क्या लिखेगा देखो, द नाइट इज़ स्टारी एंड द स्टार्स आर ब्लू. वो चारों तरफ का अपना जो इन्वायरमेंट है उसको बता रहा है कि चारों तरफ स्टार्स हैं, बहुत सुंदर रात है और जो तारे हैं वो बहुत चमक रहे हैं, ब्लू स्काई है. शिवर इन द डिस्टेंस, और वो दूर से कपकपाते हुए नज़र आ रहे हैं. वो सेम जो उनका सौरो है उसको एक्सप्रेस करने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है.
बहुत सारी नेचुरल इमेजरी को यूज़ किया है, जैसे स्टारी नाइट, शिवरिंग स्टार्स। ये जो इमोशंस है पोइट के, उसको सेम सेम सा दिखाने के लिए दिखा रहे हैं कि जो स्पीकर के इमोशंस हैं वो सारा का सारा एक लोनलीनेस को भी रिफ्लेक्ट कर रहे हैं नेचर के अंदर। जैसे जो स्टार्स हैं, बहुत लंबी रात है, अकेलापन, वो सारा का सारा हम नेचर की इमेजरी से कनेक्ट कर पाएंगे। थ्रू नाइट्स लाइक दिस वन आई हेल्ड हर इन माई आर्म्स। अब वो पुराने टाइम में जा रहे हैं, वो रिकॉल करते हैं जो उनके मोमेंट्स ऑफ लव थे, कि जब वो साथ थी, उनकी जो बिलेवर्ड थी, बहुत क्लोजनेस थी उनके साथ, और वो इस खूबसूरत स्काई में, बहुत एक जो लिमिटलेस स्काई है उसके नीचे दोनों बहुत प्यार से रहते थे। These lines introduce the central theme of love and loss, कि कैसे वो बहुत प्यार में थे और कैसे वो अलग हो गए। Where the beauty of past contrasts sharply with the speaker's present solitude, कि पास्ट में उनका बहुत खूबसूरत सा एक रिश्ता रहा और प्रेजेंट में जो स्पीकर है वो अकेला रह गया है इस सारी नेचुरल इमेजरी के साथ। ये सारा जो स्टारी स्काई है, जो विंड है, और जितना भी ये नेचुरल चीज़ें दिखा रखी हैं, द स्पीकर इज़ नाउ लिविंग अ लाइफ ऑफ लोनलीनेस। वो अकेला हो गया है, जस्ट मेमोरीज हैं उनके पास। नाउ द नेक्स्ट लाइन्स, शी लव्ड मी, समटाइम्स आई लव्ड हर टू। How could one not have loved her great still eyes? Tonight I can write the saddest lines. To think that I do not have her, to feel that I have lost her, to hear the immense night still more immense without her. And the verse falls to the soul like dew to the pasture. What does it matter that my love could not keep her? The night is starry and she is not with me. Beautiful lines. In these lines, the speaker continues to reflect on his lost love. दोबारा से वही यादें हैं, emphasizing the uncertainty, imbalance in their relationship. देखो, she loved me, sometimes I loved her too. यहाँ एक confusion है, एक uncertainty है relationship में। उनको लगता है कि वो मुझसे प्यार करती थी, कई दफ़ा मैं भी करता था। हाउ कुड वन नॉट हैव लव्ड हर ग्रेट स्टिल आइज, कि कोई भी ऐसा कैसे हो सकता है कि इतनी खूबसूरत आंखों वाली लड़की को प्यार न कर सके। वो उसकी जो एक ब्यूटी है बिलवड की, वो दिखा रहे हैं। टुनाइट आई कैन राइट द सैडेस्ट लाइन्स, बार बार ये लाइन रिपीट हो रही हैं। एक्सप्रेसेस द पेन ऑफ द पोइट, टू थिंक दैट आई डू नॉट हैव हर, to feel that I have lost her. The speaker expresses the pain of her absence, stating that mere thought of not having her fills him with sorrow, कि उसका ना होना ही उनकी ज़िंदगी में सबसे बड़ा दुख है। To hear the immense night still more immense without her, कि रात इतनी बड़ी लग रही है और उसके बिना वो रात और भी तन्हा और बड़ी लग रही है। एंड द वर्ड्स फॉल्स टू द सोल लाइक ड्यू टू द पैस्चर, इसका मतलब जो उनकी पोइट्री है, इट फॉल्स टू द सोल लाइक ड्यू टू द पैस्चर। पैस्चर होता है ग्रीन, जो ग्रास लैंड्स होते हैं, बड़े बड़े घास के मैदान होते हैं। ड्यू होता है ओस की बूंदे, कि जो उनकी पोइट्री है वो आत्मा पर इस तरह से गिरती है, इतना रिलीफ देती है, रीजुविनेटिंग इफेक्ट देती है, रिप्लेनिशिंग इफेक्ट देती है। जैसे ओस की बूंदें जब घास पे गिरती है तो आराम मिलता है, इसी तरह से जो इनकी लाइंस हैं, इन सारी लाइंस से आत्मा को एक आराम मिलता है, एक नेचुरल आउटपोरिंग है उनके दुख की, उनका दुख जो है वो रिलीज हो रहा है। What does it matter that my love could not keep her? Now the helplessness of the speaker, वो बहुत मजबूरी लग रही है उनको कि मैं कितना मजबूर था कि मेरी मोहब्बत उसको मेरे तक नहीं रख पाई, वो चली गई मुझे छोड़ के। देखो, प्रकृति अभी भी वैसी की वैसे ही है, रात में इतने सारे स्टार्स हैं और वो मेरे साथ नहीं है। जो रिपीटिशन है ये सारी स्टारी नाइट की, इट रीइंफोर्सेस द कॉन्ट्रास्ट बिटवीन द ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड एंड हिज पर्सनल सोरो, कि संसार ऐसे ही चलता है, बाकी चीज़ें बदलती रहती हैं। नाउ द नेक्स्ट लाइन्स, दिस इज़ ऑल, इन द डिस्टेंस समवन इज सिंगिंग, इन द डिस्टेंस माई सोल इज़ नॉट सेटिस्फाइड दैट इट हैज़ लॉस्ट हर, माई साइट tries to find her as though to bring her closer, my heart looks for her and she is not with me. The same night whitening the same trees, we of that time are no longer the same. I no longer love her, that's certain, but how I loved her,
My voice tried to find the wind to touch her hearing. This is all. अब वो बताते हैं कि मैं बस रेजिग्नेशन हो गया, मैं मान चुका हूँ कि वो जा चुकी है. In the distance, someone is singing. दूर से किसी के गाने की आवाज़ें आ रही हैं. My soul is not satisfied that it has lost her. Now the distant singing reminds him that life continues. उनको लगता है देखो सब कुछ ऐसे ही चल रहा है, आवाज़ें वैसे की वैसे ही आ रही हैं, कोई गुनगुना रहा है, प्रकृति का काल चक्र वैसे ही चल रहा है. His soul is unsatisfied, unable to fully accept the loss. वो अपना जो लॉस था beloved का, वो उसको कबूल नहीं कर पा रहे. And he instinctively searches for her with his eyes as if seeing her might bring her back. अब वो उनकी जो नज़र है वो दूर दूर तक उनको ढूंढती है. My sight tries to find her as though to bring her closer, ताकि वापस से उसको अपने पास लेके आ सकें. My heart looks for her. दिल चारों तरफ ढूंढता है. And she is not with me. और वो उनके पास नहीं है. दिल ढूंढता है फिर वही फुर्सत के रात दिन. तो दिल वही दिन फिर से ढूंढने की कोशिश कर रहा है. द सेम नाइट वाइटनिंग द सेम ट्रीज़. कि जो नेचर है देखो वो सब इनएविटेबल है, सब चीज़ें चल रही हैं, जो टाइम है वो बीतता जा रहा है. सेम नाइट है, सारी वही जो पेड़ हैं उनको चांदनी की किरणें भिगो रही हैं, वाइट कर रही हैं. वी ऑफ दैट टाइम आर नो लॉन्गर द सेम. बस बदला तो क्या बदला, उन दोनों का रिलेशनशिप बदल गया. अब वो दोनों सेम नहीं रहे, अब वो मूव ऑन कर गई. आई नो लॉन्गर लव हर. अब द स्पीकर सेज कि मैं भी अब आगे जा चुका हूँ, मैं भी उससे प्यार नहीं करता, दैट सर्टेन, ये पक्का है. बट हाउ आई लव्ड हर. लेकिन पुरानी मेमोरीज फिर से आती हैं कि देखो एक ज़माने में मैं कितना प्यार उससे करता था. माई वॉइस ट्राइड टू फाइंड द विंड टू टच हर हियरिंग. अब उनको लगता है कि जो उनकी आवाज़ है वो काश उसके कानों तक पहुँच जाए, उसके जो कान हैं उसको हियरिंग को उसको टच कर पाएँ. This passage beautifully captures the conflict between memory and moving on, portraying love as something both fleeting and eternal. तो सारी जो confusions थी, जो desires थी connection की, separation की, वो सारी बहुत सुंदर तरीके से इसमें reflect हो गई हैं इन lines में. Now the next lines. Another's, she will be another's, as she was before my kisses. Her voice, her bright body, her infinite eyes. I no longer love her, that's certain, but maybe I love her. Love is so short, forgetting is so long. Because through nights like this one, I held her in my arms. My soul is not satisfied that it has lost her. Though this be the last pain that she makes me suffer, and these the last verses that I write for her. In these final lines, the speaker says, she will be another's. वो किसी और की बन चुकी है अब. He recalls her voice, her body, and especially her infinite eyes, emphasizing the depth of his admiration and emotional connection. वो उसको याद करता है, उसकी खूबसूरती को रिकॉल करता है, उसकी वॉइस, उसका शरीर, उसकी आइज़, हर चीज़ उसको याद आती है कि she was such a beautiful woman. I no longer love her, that's certain. बट मे बी आई लव हर. अब एक और से देखो कॉन्ट्रडिक्शन आ गया. वो खुद ही बोलते हैं कि आई नो लॉन्गर लव हर, कि मैं उससे प्यार नहीं करता पक्का, और बाद में मे बी आई लव हर. तो दिस रिवील्स द इमोशनल टर्मोइल, कि उसके दिल में एक तूफान मचा हुआ है, इमोशनल टर्मोइल है. एज ही ट्राइज टू कन्विंस हिमसेल्फ दैट हिज लव हैज़ फेडेड, yet deep down he knows it lingers. उसको लगता है कि मैं कोशिश कर रहा हूँ इस प्यार को भुलाने की, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर he still love her. The contrast between love is so short, forgetting is so long, captures the fleeting nature of passion and the enduring pain of loss. कि प्यार के लम्हे तो बहुत कम थे, लेकिन जो भुलाने का टाइम है उसमें बहुत ज़्यादा समय लग रहा है, भूलने में बहुत समय लग रहा है, प्यार बहुत कम समय का था. बिकॉज थ्रू नाइट्स लाइक दिस वन आई हेल्ड हर इन माई आर्म्स. माई सोल इज़ नॉट सेटिस्फाइड दैट इट हैज़ लॉस्ट हर. अब वो याद करता है कि कुछ रातें ऐसी भी थी जब वो उनके साथ थी, जब वो उसके साथ था, उसको होल्ड करता था, कि मेमोरीज़ जो है उनको भुला पाना बहुत डिफ़िकल्ट है, मूव ऑन करना बहुत मुश्किल है, और उसका जो सोल है वो फिर से उसको पाना चाहता है, सेटिस्फाइड नहीं है कि उसको खो दिया.
though this be the last pain that she makes me suffer. Now finally he declares कि ये आखिरी दर्द है जो उसकी वजह से वो सहन कर रहा है. एंड दीज द लास्ट वर्सेस दैट आई राइट फॉर हर. और ये आखिरी लाइन्स हैं कविता की जो वो उसके लिए लिख रहा है. द पोएम क्लोजेज विद अ सेंस ऑफ फाइनैलिटी, कि एक फाइनल, एक कंक्लूड कर लिया स्पीकर ने. इलस्ट्रेटिंग हाउ लव लीव्स एन इनडेलिबल मार्क ऑन द हार्ट, कि जो प्यार है उसका जो इम्प्रिंट है, उसकी जो छाप है वो हमेशा के लिए रह जाती है. फॉरगेटिंग बहुत मुश्किल है, प्यार के लम्हे उसको भुला देना बहुत मुश्किल है. बट एक ही बात फाइनली बोलता है स्पीकर कि ये आखिरी दर्द है, आखिरी बार मैं उस दर्द को महसूस कर रहा हूँ. और फाइनली अपना जो सैडेस्ट लाइन्स है वो आज की रात में मैं लिख रहा हूँ. दिस वॉज ऑल अबाउट दिस पोएम. Let us conclude this poem. इसका जो conclusion है, the poem is a deeply personal reflection on lost love, memory, and the lingering pain of separation. Through vivid imagery, repetition, and contradictions, Neruda captures the universal struggle of moving on from someone who was once deeply cherished. नेरूडा ने बहुत सुंदर इमोशंस, लॉस्ट लव, मेमोरी, जो यादें हैं, और जो एक सेपरेशन का पेन है उसको बहुत सुंदर तरीके से दिखाया है पूरी पोएम में. इमेजरी है, देखो स्टारी नाइट्स, विंड की इमेजरी भी थी, तो ब्लू स्काई की भी थी, रेपिटेशन भी थी. टू नाइट आई कैन राइट द सैडेस्ट लाइन, ये बहुत बार रिपीट हुई. और कॉन्ट्रडिक्शन भी थी, कहीं वो कह रहा है आई स्टिल लव हर, कहीं कह रहा है दैट सर्टेन कि वो नहीं याद करता उसको. तो दीज ऑल थिंग्स दे हैव कैप्चर्ड द इमोशन ऑफ लव सो ब्यूटिफुली. बहुत सुंदर तरीके से इस पोएम को लिखा गया है, बहुत सुंदर टोन है, सिंपल लाइंस हैं, बहुत एक अच्छी सेंट्रल थीम ऑफ लॉस्ट लव को सुंदर तरीके से नेरूडा ने दिखाया है. कोई भी कन्फ्यूजन है इस पोएम के बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, आपकी रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगी मैं. आई होप आपको पोएम क्लियर हो गई होगी. थैंक यू सो मच. हैव अ नाइस डे.